हेलो लिसनर्स, आप सुन रहे हैं यादें विद अंजू, पोइट्रीज एंड स्टोरीज जो आपको आपसे मिलवाती हैं। आज की पोइट्री है अवतार सिंह पास की, मैं अब विदा लेता हूँ। मैं अब विदा लेता हूँ। मैं अब विदा लेता हूँ मेरी दोस्त। मैंने एक कविता लिखनी चाही थी, सारी उम्र जिसे तुम पढ़ती रह सकती। उस कविता में महकते हुए धनिये का जिक्र होना था, ईख की सरसराहट का जिक्र होना था। उस कविता में वृक्षों से चूती ओस और बाल्टी पर चुए दूध पिघाती झाग का जिक्र होना था। और जो कुछ मैंने तुम्हारे जिस्म में देखा उन सब का जिक्र होना था। उस कविता में मेरे हाथों की शक्ति को मुस्कुराना था, मेरी जांघों की मछलियों ने तैरना था और मेरी छाती के बालों की नर्म शालों में से स्निग्धता की लपटें उठनी थी। उस कविता में मेरे लिए, तेरे लिए और दुनिया के सभी रिश्तों के लिए बहुत कुछ होना था मेरी दोस्त। लेकिन बहुत ही बेस्वाद है दुनिया की उस उलझे हुए नक्शे से निपटना। और यदि मैं लिख भी लेता सगनों से भरी वो कविता, तो उसे वैसे ही दम तोड़ देना था, तुम्हें और मुझे छाती पे बिलखते छोड़कर। मेरी दोस्त, कविता बहुत निसख्त हो गई है, जबकि हथियारों के नाखून बुरी तरह बढ़ आए हैं। और अब हर कविता से पहले हथियारों से युद्ध करना जरूरी हो गया है। युद्ध में हर चीज का बड़ी आसानी से समझ लिया जाता है, अपना या दुश्मन का नाम लिखने की तरह। और इस स्थिति में मेरे चुंबन के लिए बड़े होठों की गोलाई को धरती के आकार की उपमा देना या तेरे कमर की लहरों को समुद्र के सांस लेने से तुलना करना बड़ा मजाक सा लगता था। सो मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। तुम्हें मेरे आंगन में मेरा बच्चा खिला सकने की तुम्हारी ख्वाहिश को और युद्ध के समूचेपन को एक ही कतार में खड़ा रखने के लिए मेरे लिए संभव नहीं था। और अब मैं विदा लेता हूँ मेरी दोस्त। हम याद रखेंगे कि दिन में लोहार की भट्टी की तरह तपने वाली अपने गांव के टीले रात को फूलों की तरह महक उठते हैं और चांदनी में पगे हुए टोक के ढेरों पर लेटकर स्वर्ग को गाली देना बहुत संगीतमय होता है। हाँ, याद रखना होगा कि जब दिल की जेबों में कुछ नहीं होता तो याद करना बहुत ही अच्छा लगता है। मैं इस विदाई के पल शुक्रिया करना चाहता हूँ उन सभी हसीन चीज़ों का जो हमारे मिलने पर तंबू की तरह तनती रहती थी, और उन सभी आम जगहों का जो हमारे मिलने से हसीन हो गई। मैं शुक्रिया करता हूँ अपने सिर पर ठहर जाने वाली तेरी तरह हल्की और गीतों भरी हवा का, जो मेरा दिल लगाए रखती थी तेरे इंतज़ार में। रास्ते पे उगी रेशमी घास का, जो तुम्हारी लरसती चाल के सामने हमेशा बिक जाती थी। टीलों से उतरी कपास का, जिसने कभी कोई कुज्र न किया और हमेशा मुस्कुराकर हमारे लिए सेज बन गई। गन्नों में तैनात टिड्डियों का, जिन्होंने आने जाने वालों की भनक रखी। जवान हुए गेहूं की बल्लियों का, जिसने बैठे हुए न सही लेटे हुए तो हमें ढकती रही। मैं शुक्रगुजार हूँ सरसों के नन्हे फूलों का, जिन्होंने कई बार मुझे अवसर दिया तेरे केसों से पराग केसर झाड़ने का। मैं आदमी हूँ, बहुत कुछ छोटा छोटा जोड़कर बना हूँ, और उन सभी चीज़ों के लिए जिसने मुझे बिखर जाने से बचा कर रखा है। मेरे पास बहुत शुक्राना है, मैं शुक्रिया करना चाहता हूँ। प्यार करना बहुत सहज है, जैसे जुल्म को झेलते हुए लड़ाई के लिए तैयार हो जाना, या जैसे गुप्तवास में लगी किसी गोली को गुफा में पड़े रहकर जख्म के भरने के दिन का कोई कल्पना करना। प्यार करना और लड़ सकना, जीने में ईमान ले आना मेरी दोस्त, यही होता है। धूप की तरह धरती पर खिल जाना और फिर आलिंगन में सिमट जाना, बारूद की तरह भड़क उठना और फिर चारों दिशा में गूंज जाना,
जीने का यही सलीका होता है। प्यार करना और जीना उन्हें कभी ना आएगा जिन्होंने जिंदगी को बनिया बना दिया। जिस्म का रिश्ता समझ सकना, खुशी और नफरत में कभी भी लकीर न खींचना, जिंदगी के फैले हुए आकार पे फिदा होना, सहम को चीर कर फिर विदा लेना बड़ी सूरवीरता का काम है मेरी दोस्त। मैं अब विदा लेता हूँ। तुम भूल जाना मैंने किस तरह तुम्हें पलकों के भीतर पाल के जवान किया, कि मेरी नज़रों ने क्या कुछ नहीं किया तेरे नक्शों की धार बांधने में, कि मेरे चुंबनों ने कितना खूबसूरत बना दिया तुम्हारा चेहरा, और मेरे आलिंगनों ने तुम्हारा मोम जैसा शरीर कैसे सांचे में ढाल दिया। तुम ये सब कुछ भूल जाना मेरी दोस्त, सिवाय इसके कि मुझे जीने की बड़ी लालसा थी। मैं गले तक जिंदगी में डूब जाना चाहता था। मेरे हिस्से का भी जी लेना मेरी दोस्त, मेरे हिस्से का भी जी लेना।